GS150 के अंदर जो है वो टाइमिंग चेन एडजस्टर जो है हमारा लगा हुआ होता है यहाँ पे। एक नट ये है, एक नट ये है। अब करना हमें ये है कि हमने इसको थोड़ा सा लूज करना, इसको लूज करना, और इसी तरीके से करते रहना है जब तक एक दफ़ा टिक की आवाज़ ना आ जाए। टिक में क्या होता है, स्प्रिंग इसके अंदर, टेंशनर के अंदर स्प्रिंग लगा हुआ है, तो स्प्रिंग जो है वो लूज होगा तो एक दफ़ा टक की आवाज़ आएगी। फिर इसको दोबारा लूज करेंगे हल्का हल्का, फिर एक और दफ़ा टक की आवाज़ आएगी, तो हम दोनों नट को टाइट कर देंगे। तो उससे क्या होगा, स्प्रिंग में जो टेंशन है वो रिलीज होकर दोबारा टेंशन आ जाएगी, जिसकी वजह से स्प्रिंग अपनी दोबारा जगह बना लेगा। तो अभी जो साउंड आ रहा है वो इस वजह से आ रहा है कि स्प्रिंग की टेंशन जो है वो ज़्यादा हो गई है। तो हम उसको लूज करके दोबारा से एडजस्ट करेंगे ताकि वो अपनी जगह पे आ जाए, क्योंकि चल चल के ये अक्सर हो जाता है। तो ये 10 के नट्स हैं एक्चुअली। तो हमें इसको खोलने के लिए 10 का पाना वगैरह चाहिए होगा। ये 10 का पाना मैं यूज़ कर रहा हूँ। 10 का पाना ये मैंने यहाँ लगाया। तो लूजिंग के लिए हम इसको नीचे की तरफ करेंगे, और इसी तरीके से इसको भी नीचे की तरफ करेंगे। 10 का छोटा पाना लगेगा यहाँ पे, बड़ा आई थिंक लग नहीं रहा, तो छोटा लगा लेते हैं। आपने ध्यान रखना है कि साउंड पे आपने फोकस करना है। थोड़ा सा मैं इसको और जूम कर देता हूँ। अच्छा, हमने इसको लूज तो किया लेकिन कोई साउंड नहीं आया, तो हम इसको, ये बिल्कुल ही चिपक चुका है। हम इसको ज़रा हिला के देखते हैं, थोड़ा कुछ होता है नहीं होता। अच्छा, हमारे ठोकने से ये थोड़ा सा आप देखेंगे कि ये बाहर की तरफ निकल गया, दिख रहा होगा आपको, बाहर निकला है अभी ये। तो कंटिन्यू करेंगे। अब हम इसको खोलने पे आवाज़ पे ध्यान देंगे। एक दफ़ा आवाज़ आ गई है, अगर आपने गौर से सुना हो, एक दफ़ा आवाज़ आ गई है अभी अभी। दूसरी दफ़ा भी आवाज़ आ गई, बिल्कुल बारीक सी क्लिक करके साउंड आया है। तो हमारा जो हमने करना था टास्क वो पूरा हो गया है। तो इसको जल्दी से अब दोबारा टाइट कर देते हैं। अच्छा, यहाँ पे हमारा ये काम हो गया है। अब सिर्फ बाइक स्टार्ट करेंगे और कोई साउंड चेक करेंगे, कोई एबनॉर्मल साउंड तो नहीं आ रहा है, ये चेक करेंगे। अभी स्टार्ट करने जा रहे हैं। बिल्कुल बेहतरीन साउंड हो गया है। बिल्कुल परफेक्ट। पहले बहुत अजीब सा साउंड आ रहा था। मैं अनफॉर्चुनेटली मैं पहले की वीडियो रिकॉर्ड करना भूल गया, क्योंकि साउंड कुछ ऐसा आ रहा था जैसे कि कचर कचर कुछ आवाज़ आ रही थी। चेन की थी वो, टाइमिंग चेन की, जो कि अब नहीं आ रही। अब सिर्फ टैपेट का साउंड आ रहा है, टक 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 टक, हल्का सा ना। अगर आप गौर से सुनेंगे इसको तो आई थिंक दिस इज़ परफेक्ट। कभी भी आपका मसला हो तो इस तरीके से करेंगे तो काम हो जाएगा। तो उम्मीद है ये वीडियो देखकर आप लोग भी अपनी टाइमिंग चेन की नॉइज़ को ख़त्म कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियो से अपडेटेड रहें।